नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल। मैं कृष्णा। क्या खांसी हो रही है और लगातार हो रही है, बंद ही नहीं हो रहा है, तो क्या करें? देखिए ना, ये वन सिंपल ट्रिक है और कितना असरदार है। देखिए, हमारे पास है मिश्री और लेना है हमें काली मिर्च। ये काली मिर्च को आप पाउडर कर दीजिए, इसे पाउडर हो जाएगा। और मिश्री उसमें भी पाउडर करके मिला लीजिए, या फिर आपको जैसी मर्जी आप इसको टुकड़े कर दीजिए। और ये काली मिर्च 5 या 6 मुंह में रख लीजिए, फिर चूसते रहिए दिन भर। देखिए आपकी खांसी कैसे गायब हो जाएगी।